अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। मैं आज आपके लिए बना रही हूँ मसाला चाय। इसमें जो चीज़ें जाएंगी, इसमें 2 मग मैंने बड़े पानी के डाल दिए हैं। 1 इंच का अदरक का टुकड़ा स्लाइस करके डाल दिया है। सौंफ डाली है 1 टीस्पून। 2 लौंग डाले हैं। दालचीनी के 2 टुकड़े हैं, एक ग्रेटेड इंच के। और इलायची छोटी डाल दी है 2। और वो सारी चीज़ें 2 मग पानियों में डाल के और इसको पकने के लिए चूल्हे पे रख दिया और इसको ऊपर से ढक देंगे। ये चाय जो है ये सर्दियों के लिए बेहतरीन है। और आपके जैसे आपका गला ख़राब है या आपको फ्लू और रेशा हुई है उसके लिए उसमें भी बहुत अच्छी रहती है। ये अब जब पानी पकने लग जाए 2-5 मिनट तक, 5 मिनट, और उसके बाद इसमें 2 टेबलस्पून डाल दिए है चाय की पत्ती। अब उसको 1 मिनट के लिए पकाएंगे और अब इसमें 2 मग ही दूध के डाल देंगे। फ्रेंड्स, ये हमारे साथ घर बन रहा है, ये उसकी आवाज़ें हैं, इसको इग्नोर कीजिएगा काइंडली। अब हम इसमें दूध ऐड कर देंगे। अब हम इसमें दूध ऐड करके और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और फिर थोड़ी देर के लिए इसको कवर करके छोड़ देंगे ताकि ये थोड़ी सी पकने लग जाए और गर्म हो जाए। ये आप सुबह निहार मुँह पिएँ, नाश्ते में पिएँ, रात को पिएँ और आपका गला भी सही हो जाएगा और आपकी तबीयत फ़्रेश हो जाएगी। ये सर्दियों के लिए बेहतरीन है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसमें 2 लौंग भी डालने हैं मैंने, छोटी इलायचियाँ 2 डाली हैं, दालचीनी के 2 छोटे टुकड़े हैं, अदरक है 1 इंच का स्लाइस करके डाला हुआ, सौंफ है 1 टीस्पून और 2 मग पानी में डाल के इसको पकाया है। और फिर उसके बाद 2 टेबलस्पून चाय की पत्ती डाली है और इसको 1 मिनट के लिए पका के फिर उसके बाद इसमें 2 मग ही दूध के डाल दिए हैं बड़े बराबर के और इसको कवर की करके पका लिया। जब ये पकने लग जाए तो इसको इस तरीके से फेंटना है। इसको कम से कम 3-4 मिनट तक ऐसे ही पकाना है जब ये पकने लग जाए। ये देखिए इसकी शक्ल भी कितनी प्यारी बन गई है और पीने में भी इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बड़ी मज़े की होती है और आपके लिए हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत अच्छी होती है। जिस तरह का एकदम मौसम चेंज हो रहा है उसके लिए बेहतरीन चीज़ है। और काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे लाइक कीजिए और मुझे कमेंट्स में बताएं कि आपको आया ये पसंद आई कि नहीं। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बेहतरीन चीज़ आप है ये आजकल के मौसम के हिसाब से। आप चीनी की जगह शहद भी यूज़ कर सकते हैं और शक्कर भी। ये देखिए ये रेडी हो गई है और हम ज़्यादातर शक्कर यूज़ करते हैं इसलिए ये शक्कर रखी है मैंने साथ। या आप ही की भी पी सकते हैं अगर आपको कोई शुगर का मसला है। ये देखिए ये पी रहा है और इसको बुखार था, इसके पीने के बाद इसकी काफ़ी तबीयत बेहतर हुई है। 2 दफ़ा पी चुका है ये। काइंडली इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।